हम आज बात करेंगे बच्चों में लगातार हो रहे सर्दी खांसी की समस्या से। जिस तरह से मौसम बदलती है, बच्चों में ये परिवर्तन लगातार देखा जाता है। हमारे साथ है इंडियन पेडियाट्रिक एसोसिएशन बिहार चैप्टर के हेड डॉक्टर श्रवण कुमार। श्रवण सर, बताइए, बच्चों में अक्सर देखा जा रहा है मौसम बदलते ही ये सर्दी खांसी की समस्या अक्सर होती है, तो ये होता क्यों है और इससे कैसे बचा जाए? जी, सर्दी खांसी एक्चुअल में यह वायरल इन्फेक्शन है। और वायरल इन्फेक्शन जो सीजन चेंज होता है तो उसमें वायरस डिफरेंट वायरस होता है। उसके कारण बच्चों में, चाहे बड़ों में, चाहे बूढ़ों में, सब जगह सर्दी खांसी होती है। लेकिन बच्चों में सर्दी खांसी के लिए हम लोग ज़्यादा परेशान होते हैं, क्योंकि उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन या बच्चों को सांस की अगर समस्या बढ़ जाए तो वह कॉम्प्लिकेट करके निमोनिया और सेकेंडरी इन्फेक्शन के कारण डिफरेंट तरह के हम हर तरह के इन्फेक्शन करके वो प्रॉब्लम करते हैं। इसलिए हम लोग उसको, बच्चों को सर्दी खांसी से बचाना चाहते हैं। ठंड और गर्म दोनों से बचाना चाहिए। और इसके लिए हम लोग चाहते हैं कि बच्चे को एक एनवायरनमेंट जो है उसके डस्ट से बचाएं, उसको हर तरह का न्यूट्रिशन बढ़िया दे। बच्चों में, छोटे बच्चों में माँ का दूध हो, चाहे गर्म जो भी है फ्रेश फूड दो। ये बच्चों को सर्दी खांसी से बचाते हैं। और एक धारणा होती है, और यह ओटीसी माने हर आदमी एक थोड़ी सी सर्दी खांसी में तुरंत डॉक्टर के पास भी जाता है, और बिना डॉक्टर के भी वो एंटीबायोटिक और सर्दी खांसी की दवा पूछ करके चला देता है, जिससे बच्चा को फायदा तो कम होता है लेकिन कॉम्प्लिकेशन होने का चांस रहता है कि बराबर उसको एंटीबायोटिक अननेसेसरी, क्योंकि वायरल इन्फेक्शन के लिए एंटीबायोटिक कोई काम नहीं करता। वायरस में वो अपने आप जब तक बच्चे में इम्यूनिटी नहीं डेवलप करेगा तब तक वायरस उसमें प्रेजेंट रहेगा। और जैसे ही इम्यूनिटी डेवलप करता है तो बच्चे का सारा प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। तो इसलिए मेरा कहना है कि इसको, सर्दी खांसी को प्रिवेंटिव ही रखा जाए और उसे अच्छी तरह से रखा जाए। लेकिन अगर बच्चे को दिक्कत होती है तो बिना चिकित्सा सलाह के आप कोई भी दवा नहीं दें। बहुत अच्छी जानकारी सर ने दी है। मैं चाहूंगा कि आप भी इसे सुने और इससे लाभ उठाएं, क्योंकि बच्चों में अक्सर सर्दी खांसी की समस्या होती है। थैंक यू सर, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।